अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा इस यूट्यूब चैनल द महाफुजूर होम्योपैथी में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। मैं आज आप लोगों के साथ एक होम्योपैथिक मेडिसिन रियोमैक्स क्रिस्पास होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में जानकारी दूंगा और इस होम्योपैथिक मेडिसिन को आप किस किस काम पे और किस तरह से इस्तेमाल करेंगे उसके बारे में पूरी जानकारी दूंगा। तो फ्रेंड्स, हम जान लेते हैं इस रियोमैक्स होम्योपैथिक मेडिसिन को आप किस किस काम पे और किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। इस होम्योपैथिक मेडिसिन खांसी, उल्टी और चर्म रोग, इस तीनों रोगों में ये बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल होती है। ये पहले जान लेते हैं खांसी के बारे में। और आपकी खांसी की समस्या लगातार होती है, गले में खराश रहती है, घर या तो मौसम बदलने से, साथ साथ शाम के समय गले में हाथ लगने से और उसके साथ मुंह में ठंडी हवा जाने से और आपकी कफ काशी की समस्या दिखाई देती है, तो उस कंडीशन के लिए इस रियोमैक्स क्रिस्पास होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छी है। और आपको शाम के समय और साथ में ये ठंडी हवा लगने से अगर गला बैठ जाती है, उसके साथ साथ अगर खांसते खांसते पेशाब निकल जाने की समस्या रहती है और खांसते खांसते गले में दर्द की समस्या रहती है, तो उस कंडीशन के लिए इस रियोमैक्स क्रिस्पास होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छी है। अब हम जान लेते हैं उल्टी और दस्त के बारे में। और आपको सुबह के 4 बजे से लेकर 10 बजे के बीच बहुत ही ज़्यादा उल्टी होती है और उसके साथ साथ अगर दस्त की समस्या रहती है, लैट्रिन की बहुत ज़्यादा बेग रहता है और उस लैट्रिन से अगर बहुत ज़्यादा बदबू निकलती है, तो उस कंडीशन के लिए इस रियोमैक्स होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छी है। और इस कंडीशन में आपकी पेट में दर्द नहीं रहेगा। उसके साथ साथ आपकी बदहजमी, खट्टी डकार आना, पेट में जलन, मुंह से पानी आना और पेट फूल जाना, इस तरह की समस्या अगर आपको लग रहती है, तो उस कंडीशन के लिए भी इस रियोमैक्स होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छी है। अब जान लेते हैं चर्म रोग के बारे में। आपके शरीर की जगह जगहों पर एक खुजली की समस्या रहती है और शरीर खुजलाने से पूंज निकलती है, खून निकलती है, साथ साथ में अगर रस निकलती है और शरीर से कपड़ा खुलने से, साथ में ठंडी हवा लगने से अगर खुजली बढ़ जाती है, यानी कि ईचिंग बढ़ जाती है, तो इस ईचिंग की समस्या को ठीक करने के लिए इस रियोमैक्स होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छी है। और आपके शरीर की निचले हिस्से पे खुजली होती है, तो इस तरह की समस्या को ठीक करने के लिए इस होम्योपैथिक मेडिसिन को आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हम जान लेते हैं इस होम्योपैथिक मेडिसिन को आप किस तरह से इस्तेमाल करेंगे। इस मेडिसिन को आपको 30 पोटेशन में इस्तेमाल करना होगा। और आपकी खांसी की समस्या रहती है, तो उस कंडीशन के लिए इस मेडिसिन को आप दिन में 4 बार इस्तेमाल कीजिए, 2 बूंद करके। और अगर आपको उल्टी और दस्त की समस्या रहती है, तो उस कंडीशन के लिए इस मेडिसिन को आप दिन में 6 बार इस्तेमाल कीजिए, 2 बूंद करके। और अगर चर्म रोग की समस्या रहती है, तो उस कंडीशन के लिए आप इस मेडिसिन को दिन में 2 बार, एक बार सुबह के समय, एक बार शाम का समय इस्तेमाल कीजिए, 2 बूंद करके। तो फ्रेंड्स, आज बस इतना ही। अगर आपकी किसी तरह की सवाल रहती है, तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। और इस मेडिसिन को अगर आप खरीदना चाहते हैं, तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है और डिस्क्रिप्शन में जाके इसको ऑनलाइन पे परचेस कर सकते हैं।